मैं धरती बोल रही हूँ, तुम्हारी माँ। इधर उधर क्या देख रहे हो? तुम्हारे ही पैरों के नीचे पड़ी दर्द से कराह रही हूँ। आसमान को ताकने से फुर्सत निकालकर मेरी ओर भी देखो। देखो ना मैं कैसी कृशकाय उजाड़ और बंजर होती जा रही हूँ। मेरे जंगल, मेरी नदियाँ, झरने सब खत्म होते जा रहे हैं। पंछियों की आवाज़ मध्यम होती जा रही है। तरह तरह की बीमारियों ने उत्पात मचा रखा है। मेरे प्रिय बच्चों, सदा खुश रहो। मैं जल रही हूँ सूरज के ताप से, और गर्मी तो तुम भी महसूस कर रहे हो, पर अपनी बुद्धि से उससे जीतने के लिए मशीन बनाकर संतुष्ट होने की कोशिश कर रहे हो। मेरे बच्चों, अब तुम बहुत बड़े हो गए हो। माँ की ज़्यादातर बातें तुम्हें कोरे उपदेश ही लगेंगी, जानती हूँ। फिर भी मैं अपना फर्ज ज़रूर निभाऊंगी। तुम जहाँ से आए हो, आज उस जगह से अपने आप को बहुत ऊंचाई पर देख रहे हो। अपनी उपलब्धियों पर खुश भी हो, होना भी चाहिए। तुम्हारी इस विकास यात्रा को देख देख कर मैं भी फूले न समाती थी। मेरे बच्चों, आगे और आगे दौड़ते दौड़ते तुम भूल गए कि हर ऊंचाई के साथ ही ढलान भी होती है। मेरे प्यारे बच्चों, तुमने तो सुना ही है कि तुम्हारे जन्म से पहले मैंने कितना संघर्ष किया है। आग में तपकर, बारिश में भीगकर मैं अपने अस्तित्व की रक्षा करती रही। इन प्राकृतिक आपदाओं को ही मैंने अपनी ऊर्जा बना ली ताकि तुम्हें जीवन दे सकूं। हर माँ का यही तो सपना होता है ना, कि उसकी संतति बढ़े, फले फूले, विकास की नई ऊंचाइयों को छू ले। मैंने भी वही एक छोटा सा सपना देखा था। आज भी याद है मुझे, जब तुम अपने बाल्यकाल में थे तो हमेशा मेरी गोद में ही खेलते, खाते और सोते थे। जल, जंगल हो या ज़मीन, मेरे हर रूप से तुम्हें प्यार था। तुम मेरी देखभाल करते थे, मेरा ख्याल रखना अपना फर्ज समझते थे। यहाँ तक कि तुम मुझे भगवान मानकर मेरी पूजा करते थे। ये पेड़, ये पौधे, मेरे रोम रोम को तुम प्यार करते थे। एक शाखा भी टूटती तो तुम व्याकुल होकर कई पेड़ लगा देते थे, और तुम्हारे प्रेम से मैं सदा हरी भरी बनी रहती थी। मेरे बच्चों, याद है तुम्हें जब मेरे हृदय के रूप में नदियाँ कलकल कलकल बहा करती तो उनके साथ खेलते खेलते तुमने कैसे बोलना सीख लिया? पंछियों के साथ जब मैं गुनगुनाती तो तुम्हारे होठ भी गुनगुना उठते। याद है तुम्हें एक दिन सागर से जल को पीकर भागते बादलों को जब मैंने अपने वृक्ष रूपी हाथों को उठाकर रोक लिया था, तब उसने झमझमा कर बूंदों को तुम्हारे ऊपर उड़ेल दिया था और तुम नाच उठे थे। और मोर, वो तो खुशी के मारे पागल ही हो गया था। हम दोनों कितना खुश थे ना। तुम्हें जीवन जीने के लिए जिन जिन चीज़ों की आवश्यकता होती, मैं सब तैयार कर संतोष पाती, और तुम भी कितना ख्याल रखते थे। याद है, एक तिनका भी बर्बाद नहीं होने देते। देखते ही देखते तुम बहुत बड़े हो गए। अब तुम्हारी ज़रूरतें भी बढ़ने लगीं। अब तुम्हारे पास तुम्हारी संतान थी, उसके सुखद भविष्य के सपने अपनी आँखों में लिए तुमने तो अपनी माँ का ही हृदय विदीर्ण करना शुरू कर दिया। मेरे बच्चों, याद है तुम्हें, तुमने मेरे हर अंग को नोच खसोट डाला। तुमने उन्हीं पेड़ों को बेदर्दी से काट डाला जिनसे मैं अतिवृष्टि, अनावृष्टि से तुम्हें बचाया करती थी। तुम्हारी संवेदना की परतें एक एक करके खत्म होती गई। सच कहती हूँ, बहुत दर्द सहन किया मैंने।
करती गई, करती गई, तुम्हारी अटखेलियाँ समझकर सब सहती गई। पहले जब तुम गलतियाँ करते थे तो मुझे लगता तुम नादान हो। मैं हल्की चपत जड़ देती तुम्हारे गालों पर, परंतु मैं धीरे धीरे यह अनुभव करने लगी कि तुम्हारी नादानियाँ बढ़ती ही जा रही हैं। मैंने तुम्हें थोड़े बड़े बड़े झटके देकर समझाने का प्रयास किया, पर अब तो तुम पर अपने बड़े होने का सुरूर सा चढ़ने लगा है। तुमने अपने विकास के नाम पर अपने विनाश का साधन बटोर लिया है। मैं तो माँ हूँ ना, क्या करूँ? कैसे अपने ही बच्चों को धीरे धीरे काल के गाल में समाता देखती रहूं। अब तो लगता है मेरे जीवन की सांध्य बेला करीब आ रही है। मेरे बच्चों, आज यह चिट्ठी मैं तुम्हें यह बताने के लिए लिख रही हूँ कि जहाँ खड़े हो वहाँ से एक ऐसी ढलान की शुरुआत होती है जो तुम्हें जीवन के अंतिम छोर पर ले जाकर ही मानेगी। कुछ भी शेष नहीं बच जाएगा, सब समाप्त हो जाएगा, सब समाप्त हो जाएगा। मैं माँ हूँ तुम्हारी। माना तुमने मेरी बोटी बोटी नोच डाली है, फिर भी अपने संतान के आने वाले कष्टों को महसूस कर मेरी छाती दर्द से फट रही है। मेरे दिल के टुकड़ों, ये एक माँ का हृदय बोल रहा है, जहाँ अपने बच्चों के सुख के अलावा और कोई कामना होती ही नहीं है, होती ही नहीं है। अब तो मेरे आंसू भी सूख गए हैं। देखो, मुझे कमज़ोर देख सूरज भी आंखें दिखाने लगा है। बादल भी किसी की कहाँ सुनते हैं। जब मन करता है, जहाँ मन करता है बरसते हैं। ज़्यादातर तो बरसते ही नहीं। पानी भी मेरी सतह छोड़कर भागता जा रहा है। लगता है प्रलय काल की बेला आ गई है। मेरे प्रिय बच्चों, आशा करती हूँ माँ की बात समझोगे और आगे गलतियाँ करने से बचोगे। तुम्हारे जीवन की मंगल कामना के साथ तुम्हारी माँ पृथ्वी।